मेरा नाम रौनक है, मैं जयपुर का रहने वाला हूँ और प्रोफ़ेशनली मैं एक म्यूज़िशियन हूँ, सिंगर हूँ। तो सानू एक पल काफ़ी चैन न आवे, सानू एक पल चैन न आवे सजना तेरे बिना। काफ़ी साल से अभी मुंबई में मैं काम कर रहा था। कुछ दिनों पहले जयपुर मेरा आना हुआ, तो मुझे बहुत एलर्जीज़ और कफ़ की प्रॉब्लम होने लगी, बहुत छींक आती थी, साइनस मेरे स्वेल्ड अप रहते थे हमेशा और गाना नहीं गा पा रहा था मैं कई महीनों से। तो मुझे मेरी सिस्टर के थ्रू डॉक्टर नागर का पता लगा कि ही इज़ अ वेरी गुड डॉक्टर और मेरी भांजी को भी फ़ायदा हुआ था उसके साइनस वगैरह में दवाई से। तो मैंने दवाई ली। अभी 15 दिन हुए हैं, आज मैं दूसरी बार आया हूँ डॉक्टर साहब के पास और मुझे छींकें नहीं आ रही हैं, मेरा गला साफ़ सुनाई दे रहा होगा आपको, पहले से बेटर है। अभी डोज़ कंटिन्यू करता हूँ मैं।